एक बार की बात है, जब रात गहरी होती थी और आसमान में तारे टिमटिमाते थे। एक छोटे से बगीचे में एक नाइटिंगेल रहती थी। उसकी आवाज इतनी मीठी थी कि जब वो गाती थी, हवाएं रुक जाती थी, पत्ते झुक जाते थे और चांद भी जरा और करीब आ जाता था। वो बगीचा बहुत पुराना था। उसमें तरह तरह के फूल खिलते थे, नीले, पीले, सफेद। लेकिन उस बगीचे के एक कोने में एक गुलाब का पेड़ था। एक अकेला, खामोश, कंटीला गुलाब का पेड़। वो किसी से नहीं बोलता था, किसी की तरफ नहीं झुकता था, बस अपनी जड़ों में दबा रहता था, जैसे उसने जिंदगी से कोई उम्मीद छोड़ दी हो। नाइटिंगेल उसे रोज देखती थी और रोज उसका दिल कुछ कहना चाहता था, लेकिन वो चुप रहती थी। एक शाम बगीचे में एक नौजवान आया। उसके हाथ में एक पुरानी किताब थी और आंखों में एक अजीब सी उदासी। वो बगीचे की पगडंडी पर बैठ गया और धीरे से बोला, काश किसी के पास मेरे लिए एक लाल गुलाब होता। नाइटिंगेल पेड़ की एक ऊंची डाली पर बैठी थी। उसने सुना, उसने महसूस किया। उस नौजवान की आवाज में एक दर्द था, वो दर्द जो तब होता है जब कोई किसी से बेइंतहा मोहब्बत करता है और उसे पाने का बस एक ही रास्ता होता है, एक लाल गुलाब। नाइटिंगेल उड़कर सीधे उस पुराने गुलाब के पेड़ के पास गई। क्या तुम मुझे एक लाल गुलाब दे सकते हो? उसने पूछा, अपनी मीठी आवाज में। गुलाब का पेड़ धीरे से हिला। उसने कहा, मेरे अंदर अब वो ताकत नहीं। सर्दियां बहुत लंबी थी। मेरी रगों में रंग नहीं बचा। मैं तुम्हें गुलाब नहीं दे सकता। नाइटिंगेल की आंखें भर आईं। लेकिन उसने हार नहीं मानी। कोई रास्ता नहीं? उसने फिर पूछा। पेड़ थोड़ी देर चुप रहा। फिर बहुत धीमी आवाज में बोला, एक रास्ता है, लेकिन वो बहुत कठिन है। अगर तुम रात भर मेरे कांटों पर अपना सीना टिकाकर गाती रहो, तो तुम्हारे खून से मेरी नसों में रंग भर जाएगा। लेकिन नाइटिंगेल, उस रात के बाद तुम नहीं रहोगी। बगीचे में सन्नाटा छा गया। हवा रुक गई। तारे जैसे सांस रोककर सुनने लगे। नाइटिंगेल ने एक पल के लिए आंखें बंद की। उसने उस नौजवान के चेहरे को याद किया, वो उदासी, वो तड़प, वो एक उम्मीद जो उसकी आंखों में थी। और फिर उसने आंखें खोलीं। उसके चेहरे पर न डर था, न हिचकिचाहट, बस एक शांत, गहरी मुस्कान थी। मैं तैयार हूँ। रात घिर आई। चांद धीरे धीरे आसमान में चढ़ा और नाइटिंगेल ने अपना सीना उस पेड़ के सबसे नुकीले कांटे पर टिका दिया। दर्द हुआ, बहुत गहरा दर्द। लेकिन उसने गाना शुरू किया। पहले बहुत धीमे, जैसे कोई दूर से पुकार रहा हो। फिर धीरे धीरे ऊंचा, जैसे दिल की हर तह से कोई राज बाहर आ रहा हो। उसने गाया, उस नौजवान के लिए, उस अनजान लड़की के लिए जिसे वो चाहता था, उस मोहब्बत के लिए जो अभी पूरी नहीं हुई थी, उस गुलाब के पेड़ के लिए जो सालों से अकेला खड़ा था। और धीरे धीरे गुलाब के पेड़ की नसों में कुछ दौड़ने लगा। पहले एक हल्की सी लाली, जैसे भोर की पहली किरण। फिर गहरी, जैसे डूबते सूरज का रंग। फिर और गहरी, जैसे किसी प्रेमी के दिल की तड़प। रात बीतती गई। नाइटिंगेल का गाना कमजोर होने लगा। लेकिन उसने रोका नहीं। कांटा और गहरा धंसता गया। लेकिन उसने हटाया नहीं। आंखें भारी होने लगी। लेकिन उसने उन्हें बंद नहीं किया। वो गाती रही, गाती रही, गाती रही। और जब रात का सबसे अंधेरा पल आया, जब तारे भी जैसे थक गए, तब उस गुलाब के पेड़ की सबसे ऊंची डाली पर
एक कली हिली, धीरे धीरे खुली, पंखुड़ी दर पंखुड़ी, और एक लाल गुलाब खिला, इतना गहरा लाल, इतना जीवंत, इतना सुंदर, जैसे उसमें किसी की पूरी जिंदगी का प्यार भरा हो। क्योंकि भरा था। और उसी पल नाइटिंगेल की आवाज थम गई। वो धीरे से उस डाली से नीचे आई और बगीचे की ठंडी घास पर लेट गई। उसके होंठ पर अभी भी वो मुस्कान थी। वो मुस्कान जो तब आती है जब दिल जानता है कि उसने जो करना था वो कर दिया। सुबह हुई। वो नौजवान बगीचे में आया। उसकी नजर उस लाल गुलाब पर पड़ी और वो ठहर गया। उसने धीरे से वो गुलाब तोड़ा। उसकी पंखुड़ियां इतनी कोमल थी, इतनी जीवंत, जैसे अभी अभी किसी ने उनमें सांस फूंकी हो। वो खुश था। उसकी आंखें चमक रही थी। लेकिन उसे नहीं पता था कि उस गुलाब की हर पंखुड़ी में एक गीत छुपा है, एक छोटी सी चिड़िया का आखिरी गीत। वो नौजवान चला गया। बगीचा फिर से शांत हो गया। गुलाब का पेड़ झुका रहा, जैसे किसी को याद कर रहा हो। और हवा, हवा में अब भी कभी कभी एक आवाज आती है, बहुत धीमी, बहुत मीठी, जैसे कोई दूर से गा रहा हो, जैसे कोई कह रहा हो, मोहब्बत कभी मरती नहीं, बस रूप बदल लेती है।